and welcome to the fourth episode of today's fun facts. Once again back, aap sabhi ko swagat karte hain on my YouTube channel Fun Time the Party Makers. Umeed karte hain aap sabhi acche hain and aap sabhi se jab milta hoon aur khwahish ye rehta hai ki fir se aaj bhale 10 minute ke liye ho, it's again a chance and opportunity to meet my viewers up there on the other side of the screen. So here we are on the fourth episode. और उम्मीद है कि आप सभी ये शो देख रहे हैं, अच्छा लग रहा है और उसका फीडबैक भी मेरे को मिल रहा है एंड उम्मीद है कि आगे भी ऐसे बहुत सारे किस्से हर रोज नए नए इतिहास के पन्नों से आप सभी से प्लेस करेंगे. आज के टॉपिक्स, आज के जो कंटेंट है थोड़ा सा लंबा है, बट लंबा इसलिए बिकॉज आज सारे बहुत सारे कुछ घटना मैं सोचा कि इसको रखूँ इसको नहीं रखूँ, बट मेरे को लगा नहीं इसको भी बोलना चाहिए, इसको भी शेयर करना चाहिए. तो आई डोंट वांट टू स्किप अवे स्किप आउट एनी सब्जेक्ट और एनी कंटेंट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर एपिसोड. एनीवे लेट्स बिगिन विद द टुडेज एपिसोड विद द ईयर 1609. इंग्लिश नेविगेटर, वन ऑफ द रिनोन नेविगेटर्स, हेनरी हडसन, ऑन टुडे दैट इज ऑन 4th of September, Henry Hudson was the first European to discover the island of Manhattan. He was the first person, he was the first explorer, navigator who discovered the island of Manhattan on this particular day in the year 1609. Coming up to the next news, straight mere paas aur ek cheez bhi judge tha and I wanted to I was a little bit doubtful about the particular topic. जहाँ तक मेरा स्टडीज कह रहा था कि आज के दिन में और एक बहुत बड़ा इन्वेंशन हुआ था एंड इट वॉज बेसिकली अ रिजल्ट ऑफ द इन्वेंशन वेयर द फर्स्ट कमर्शियल स्टीम बोट ऑपरेशन वॉज मेड बाई रॉबर्ट फ्लटन कमर्शियली. बट आई एम नॉट वेरी श्योर अबाउट पर्टिकुलर डेट ऑन 4th September, सो आई डिडंट शेयर, बट एक बार आप भी एक बार देख लीजिएगा. बट there's a big history on the usage of commercial steamboats in the history of the world. Isko leke bhi main ek din aapke samne ek story rakhunga, because Saturday story mein main khas kar koi bhi ek topic ke upar story rakhta hu, and I'll try to place a story based on how the history of steamboats in the world. Anyway, coming to the next topic, in the year 1862, beginning of the Civil War. अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पेज इन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड, सिविल वॉर. 1862 साल में आज के दिन जनरल ली इन्वेड्स द नॉर्थ विद 50,000 कॉन्फेडरेट ट्रूप्स ड्यूरिंग मैरीलैंड कैंपेन. सो दैट इज व्हाट इट हैपेंड ड्यूरिंग द सिविल वॉर इन 1862. कमिंग अप फॉर द नेक्स्ट fact show from today's history in the world, the first Daily newspaper in Hawaii Island, you must all have heard about it. Hawaii Island ka pehla akhbar newspaper Daily was published today only in the year 1866. Coming up to the next fact, in 1882, in its first large scale test, Thomas Edison, the inventor of electric bulb, एक बहुत बड़ा invention in the history of scientific researches of the world. Thomas Edison, आज के दिन he got a big, it was a first large scale test of putting up Thomas Edison bulbs in a place which is known as the it was known as the New York's Pearl Street Station. It was a large scale test on the basis of which Thomas Edison ने आज के दिन में Pearl Station में ये lights लगाया गया था. इससे पहले मैं एक चीज बताऊँ, this was not the first lighting which was done, because इससे पहले 31st December में in the year 1879 में Menlo Park बोल के एक जगह है जहाँ पे एडिसन बल्ब्स को यूज किया था गया था टू लिटअप. दैट वाज ऑन द लास्ट डे ऑफ द ईयर 31st December.
इन द ईयर 1879, बट आज के दिन एक रन टेस्ट हुआ था विद द एडिसन बल्ब्स. यू मस्ट ऑल नो अबाउट थॉमस एडिसन. उनको लेके भी एक स्टोरी मैं शेयर करूंगा आपके साथ सैटरडे स्टोरी पर आगे, बिकॉज किससे तो ऐसे चलेगा. सो अगेन दैट वॉज अ ह्यूज, दैट वॉज अ ग्रेट रिमार्क ऑन द हिस्ट्री, ऑन द पेजेस ऑफ हिस्ट्री फॉर टुडे, 4th सेप्टेम्बर इन द ईयर 1882, द फर्स्ट स्केल टेस्ट 1888 में. Now for my friends, those who are watching me, कैमरा के उस पार से, स्क्रीन के उस पार से, काफ़ी सारे दोस्तों हैं जो फोटोग्राफी में बहुत ज़्यादा टेस्ट रखते हैं, शौक रखते हैं, प्रोफेशनल्स हैं, अमेचर्स हैं, बट उनके लिए खास चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगा. One of my friend, I know Manas is there, who regularly watches me, मेरा बहुत अच्छा वेल विशर है एंड मेरा छोटा भाई है, अक्सर मेरे को बहुत इंस्पायर करते हैं, कुछ भी अच्छा लगता है तो मेरे को कॉल करके, रात को 12 बजे भी कॉल करके बोलते कि दादा, बिकॉज लॉट ऑफ पीपल कॉल्स मी बाय द नेम ऑफ दादा, राजा दा, कोई भी कैसे बुलाते हैं, तो दादा बहुत अच्छा लगा. तो दैट मीन्स अ लॉट, बहुत अच्छा लगता है कि मैं जो भी कर रहा हूँ दिल से कर रहा हूँ और वो आपको टच कर रहा है. एनीवे, कमिंग अप टू द पॉइंट फॉर द फोटोग्राफर फ्रेंड्स, आज के दिन पहला रोल कैमरा को लाइसेंस किया गया था. आई विल से इट वॉज बेसिकली द फर्स्ट रजिस्ट्रेशन ऑफ द रोल कैमरा ऑन टूडे बाय जॉर्ज ईस्टमैन इन द नेम ऑफ कोडैक, एंड वो मॉडल था 1888 बॉक्स कैमरा. मैं एक चीज़ आप सभी से शेयर करना चाहूँ, मैं नोट करके रखा तो कई चीज़, इतने सारे चीज़ों हैं, आई डोंट नेवर वॉन्ट टू शेयर समथिंग विच इज़ वेरी रॉन्ग, बिकॉज इट्स अ इन्फॉर्मेटिव शो, इन्फॉर्मेटिव शो. कुछ भी मैं कंटेंट आपसे शेयर कर रहा हूँ, दैट शुड बी वेरी स्पेसिफिक. 1881 में इससे पहले एक फार्मर जिनका नाम था पीटर हॉस्टन, उन्होंने रोल कैमरा वर्जन को इन्वेंट किया था इन 1881. बट 1888 में जॉर्ज ईस्टमैन ने आज के दिन रोल कैमरा को कोडैक के साथ रजिस्टर किया था. तो अगेन अ बिग इन्फॉर्मेशन फॉर माई फ्रेंड्स, दोज हू कीप अ इंटरेस्ट ऑन फोटोग्राफी. कमिंग अप टू द नेक्स्ट न्यूज और द नेक्स्ट A fact to be shared with my friends up here. Okay, 1933, straight coming up to 1937, 1933 mein Cambridge Theatre open up in London today. Aaj ke din Cambridge Theatre, it's a well-known, renowned theatre in London. It opens up in London today. Next year, one of my favorite for my friends, those who are sports buff, those who are lovers of sports, great news for you, and I'm a huge fan of the legendary cricketer Don Bradman, the icon of cricket, Australian legendary cricketer. उन्होंने अपने जीवन में आज के दिन में एक इतिहास रचना किया था. उन्होंने 149 नॉट आउट का स्कोर किया था इन जस्ट 104 मिनट्स, जिसमें 17 फोर्स और 4 छक्का उन्होंने लगाया था अगेंस्ट इंग्लैंड 11. आज के दिन में डॉन ब्रैडमैन हैज रिकॉर्डेड दिस रिकॉर्ड इन हिज ओन रिकॉर्ड्स. उनके खाते में उन्होंने दर्ज किया था अ स्कोर ऑफ 149 नॉट आउट इन जस्ट 104 मिनट्स प्लेड अगेंस्ट इंग्लैंड 11, जहां पे उन्होंने 17 चौका और 6 छक्का मारा था, 4 छक्का मारा था, अगेन कमिंग अप फॉर द नेक्स्ट फॉर द पीपल, बिकॉज मेरे इस शो में प्रोफेशनल्स है, उसमें म्यूजिशियंस है, सिंगर्स है, तो मेरा कोशिश रहता है हर कॉर्नर से कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स लवर्स है कुछ ना कुछ एक मैसेज शेयर करो. नाउ फॉर माय फ्रेंड्स हू आर म्यूजिशियंस या सिंगर्स, बीटल्स आर रिनाउंड बैंड इन यूके. इट इज़ वन ऑफ द रिनाउंड इंग्लिश रॉक बैंड. बिटल्स का एक सिंगल्स आया था विच वॉज रिकॉर्डेड एट हेल्प. द सिंगल्स वॉज रिकॉर्डेड नेम ऑफ हेल्प, इट्स वन ऑफ द सिंगल्स रिकॉर्डेड बाई बिटल्स द पॉपुलर रॉक बैंड. और ये हेल्प बोल के जो कवर आया था दैट वॉज प्लेस्ड एट द नंबर वन पोजिशन फॉर 3 वीक्स एंड नंबर वन पोजिशन में कंसिक्यूटिव 3 वीक्स तक था. अगर आपको मौका मिले लिसन टू this beautiful song sung by the Beatles, Help.
the popular rock band. Coming up for the next news, 1772, USSR, Soviet Union, आज के दिन performs a nuclear underground nuclear test. आज के दिन 1977 में Soviet Union एक underground nuclear test करते हैं. आज बहुत सारे चीजों हैं जो मैं सोचा कि आपके साथ शेयर करूं. एक भी स्किप कर देता हूं, बिकॉज अगर मैं कहूं तो वो खत्म नहीं हुआ, बट मैं सोचा जितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मेरे साथ नहीं होना चाहिए, आई शुड शेयर विद यू. कमिंग टू अ वेरी इंपॉर्टेंट इंसिडेंट दैट हैपेंड टुडे आल्सो, माइक टायसन, आप सभी को पता द हेवी वेट बॉक्सर, ही फेस्ड एन एक्सीडेंट ऑन टुडे इन द ईयर 1988. माइक टायसन आज के दिन में न्यूयॉर्क में एक जगह है कैटस्किल्स, वहाँ पे अपने मर्सिडीज को एक पेड़ के साथ ठोक दिया था. ही मेट एन एक्सीडेंट विथ एन एक्सीडेंट द सिल्वर मर्सिडीज जस्ट कोलैप्स्ड विद अ ट्री एट अ प्लेस नोन एज कैटस्किल्स नियर न्यूयॉर्क. सो कमिंग अप फॉर द नेक्स्ट वेरी वेरी एंड वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज फॉर ऑल द पीपल जिनके थ्रू आज हम लोग डिजिटल प्लेटफॉर्म में जुड़े हैं, गूगल द बिगेस्ट एंड द लार्जेस्ट सर्च इंजिन इन द वर्ल्ड. Google is formally incorporated by Larry Page and Sergey Brin, two students of Stanford University, today. Google के बारे में एक छोटा सा सुनता था, जब ये शुरुआत हुआ था, that was only in a friend's garage. You must be knowing about it, but if you don't know, please go into it and just try out and just see once. But this was the day in the year 1998, Google was formally incorporated. Coming up to the last phase of tonight's story of the amazing fun facts on my channel, the birthdays of the celebrities. Coming up to this part, मैं इससे पहले एक birthday share करूँ, मैं एक चीज बताऊँ कि मैंने Titanic के बारे में पहला second episode में share किया था, but आज से दो साल पहले 2018 में 400 year old sunken Portuguese ship, it was a spice ship which was carrying spices, was found underwater after 400 years, discovered near the port of Cascais at Portugal. आज के दिन 2018 में ये शिप को निकाला गया 400 साल अपने समुद्र के नीचे डूबने के बाद. So again, amazing fact for you, right? So coming up to the birthday of the celebrities, today is the birthday of the international singer, well-known celebrity Beyonce Knowles. I'm coming up to our celebrities from Bollywood, from India. Yes, today is the birthday of the prince of Bollywood, Rishi Kapoor sir. Rishi Kapoor, the son of Raj Kapoor. He was born in 1952 in Mumbai. Today, Rishi Kapoor ji se leke main ek cheez bataun ki I'm trying to put up a story on Saturday Stories with the biography of Rishi Kapoor. And I'll try to put up on the next coming Saturday a tribute to Rishi Kapoor sir, and please watch it on my Saturday Story at 10 o'clock on this particular channel. अभी तक भी अगर आप subscribe नहीं किए हैं, आप ये stories भी miss out कर सकते हैं. Which I don't want. Please subscribe if you like the concept. And याद रखिएगा Sunday, don't miss out the Sunday Fun Quiz. Another celebrity, another cricketer. Another personality which lot of people knows and obviously the sports lover. Today is the birthday of Kiran More, 1962 at Vadodara in India. So that was all about the celebrity birthdays on today, the 4th of September. That was all from my corner, from Raja on the Fun Time, the Party Makers YouTube channel. Hope you liked it. And अगर अच्छा लगे प्लीज डोंट मिस आउट द शो. मिलते रहेंगे कल फिर से, आप सभी से मिलेंगे इसी समय इसी वक्त 8 बजे. स्टे ट्यून्ड एंड कैच मी अप टुमारो सेम टाइम ऑन यूट्यूब फन टाइम द पार्टी मेकर्स द चैनल फॉर यू. स्टे ट्यून्ड, गुड नाइट, गुड बाय.